हेलो दोस्तों, आज हम आए हैं दिल्ली के संग्रहालय रेल म्यूजियम। यह है ट्रेन का पुराना पहिया और ये रेल का पुराना इंजन। बच्चे मजे ले रहे। ये है जॉन मॉरिस का इंजन बनाया हुआ। ये पुराने टाइम की घड़ी है रेलवे की। ये राजस्थान की तलवार है और ये बैन की टिकट है। ये पुराने इंजन का लुक होता है। ये पुराने टाइम की पीछे की मास्टर की सीट। ये लड़के की ट्रेन छूट गई भागी भागी, लेकिन ट्रेन हाथ में नहीं आई और लास्ट में ये हमारा